किसी का दिल न तोड़े, किसी को तकलीफ न पहुंचाए। आपकी वजह से कोई रात को सोए और रोते रोते आंख लग जाए और जबान से लफ्ज ना भी निकाले, उसके निकलने वाले आंसू आपकी जिंदगी को बर्बाद कर गए। खुदारा किसी का दिल न तोड़े। मेरे हजरत कलीमुल्लाह ने पूछा था रब से, या अल्लाह तू कहां मिलेगा? तू बोलिए जरा, तू कहां मिलेगा? आगे से जवाब आया, मैं टूटे हुए दिलों में मिलूंगा।